हेलो जी। तो सारा भाइयां राम राम जी। आए जी 33 केवी की केएचपी की मोटर जी। इंगो आपा करे है पखो तैयार जी। 4 स्टेज पखो तैयार करे है। 9 एचपी का पूरा साइज का इम्पेलर पाया है जी। 9 एचपी का पूरा साइज का इम्पेलर है। 190 फुट लॉन्ग पर चलानी है। पानी जी बढ़िया काटेगी। 4 इंची पूरा फ्रेशर को पानी होगा जी। लोड लेवेगी जी 45 एम्पेयर को लोड लेवेगी। 9 एचपी का इम्पेलर है। 4 एम्पेलर पड़ रहा है जी। बढ़िया पानी काटेगी जी। धन्यवाद जी सारे भाइयों।